नमस्कार न्यूज़ के साथियों, आप सभी का स्वागत है। जैसे आप सभी को पता है कि कल रात यानी आज रात में बहुत अधिक तूफान, आंधी और बारिश था, जिसके कारण आप देख सकते हैं कितनी अधिक स्थितियां और कितनी अधिक मात्रा में पेड़ पौधे गिरे हुए हैं। आप देख सकते हैं सब पौधे जड़ से उखड़ गए हैं और कितनी अधिक मात्रा में कितनी अधिक तेज आंधी रही होगी, आप इस बात का अंदाज़ा इस वीडियो के माध्यम से लगा सकते हैं। आप देख सकते हैं सभी लोग सड़कों को खाली करने और जो पौधे वगैरह गिरे हैं उनको काटने और हटाने का कार्य कर रहे हैं। लेकिन आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी अधिक मात्रा में आंधी रही होगी और कितनी अधिक तेज़ बारिश और आंधी रही होगी, जिसके कारण इस प्रकार से क्षतिग्रस्त सभी कुछ हुआ है। बिजली के खंभे हुए, तार हुए, आप देख सकते हैं पूरे पौधे जड़ से उखड़ते हुए आपको दिखाई दे सकते हैं। तो आप इस वीडियो के माध्यम से आसानी से देख सकते हैं और जो भी खबरें हैं हम आप तक पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं। आप देख सकते हैं इस वीडियो के माध्यम से अगर आप देखेंगे तो लगातार आप इस वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं और लास्ट तक वीडियो आप देखिए और समझिए कितनी अधिक मात्रा में कल आंधी और तूफान था और साथ में बारिश भी था। आप देख सकते हैं कि जिसके कारण कि सड़क भी जाम थी और लोग सुबह का समय हो गया तो लोग इसे साफ सफाई भी कर रहे हैं और जो भी रास्ते में थे उसको हटाने के भी कार्य कर रहे हैं। आप वीडियो को लास्ट तक अवश्य देखें और इस बात से अंदाज़ा इस वीडियो के माध्यम से लगा सकते हैं कितनी अधिक मात्रा में बरसात रही होगी, आंधी तूफान रहा होगा। आप देख सकते हैं कि सड़क पूरी तरह से जाम होता हुआ हमें आपको दिखाई दे रहा है। और यही स्थितियां हमें और आपको लगभग सब जगह देखने को मिल रही हैं। आप चाहे जहां पर हों, चाहे जहां जा रहे हों, अगर आप इस प्रकार से देखेंगे तो आंधी तूफान कई क्षेत्रों में रहा है। कल का जो आंधी था काफ़ी भयंकर था, काफ़ी बड़ी आंधी मानी जा रही है और काफ़ी तूफान भी था, जिसके कारण इस प्रकार से क्षतिग्रस्त हुए। यहाँ तक कि बिजली के खंभे भी अगर आप वीडियो में देखेंगे तो कहीं ना कहीं बिजली के खंभे भी टूटे हुए हैं, जो कि भी लगी हुई भी टूटे हुए हमें अब आपको देखने को मिल सकते हैं।